अस्सलाम वालेकुम ऑल, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जी तो कराची में इस वक्त हो रही है बारिश और मौसम बहुत खुशगवार हो गया है और बहुत ही खूबसूरत व्यू है। नहीं आ रहा। मजा आ रहा बारिश से मेरे बेटे को। और यहाँ माशाल्लाह शावेज काफ़ी इंजॉय कर रहा है बारिश को। ये इसकी पहली बारिश है जिसको इसने बहुत इंजॉय किया। और हम यहाँ पे काफ़ी देर से इस बात को डिस्कस कर रहे हैं कि इस बारिश में बाहर निकलना चाहिए मौसम को एंजॉय करने के लिए या नहीं, क्योंकि इस्लामाबाद में तो ऐसा है कि बारिश होती है तो हम लाजमी कोशिश होती है कि चलो बाहर निकलते हैं, थोड़ा मौसम को एंजॉय करते हैं। लेकिन यहाँ ऐसा है कि कराची का जैसे आपको पता है कि बारिश होती है तो सड़कों पर पानी जमा हो जाता है, रास्ते बंद हो जाते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं कराची में। लेकिन अब हमने डिसाइड किया है कि हम बाहर जाते हैं और जस्ट हम बहरिया का चक्कर लगा कर आते हैं कि बहरिया में क्या हालात हैं बारिश के, बहरिया के रोड किस तरह के दिख रहे हैं बारिश में। आप भी हमारे साथ चलें और इन्जॉय करें।